उद्देश्य खिदमत है मजाज। मजाजाना रंग विच दोस्ता ने कोई चाहता कोई अपने दिल नियां गल्लां साढ़े संगी क्यों नहीं ग्रुप नाल तलक रखने आबद हुसैन क्या नहीं मोहम्मद इब्रार कमर क्या नहीं असगर क्या नहीं अमजद क्या नहीं रशीद सफरी आजी अलियास आसफ क्या नहीं सईद क्या नहीं और मदसर क्या नहीं इन्हें दोस्तों नहीं चाहते। मजीद जकी साहब ना शेर पेशे खिदमत है आख्या दोस्ता सुनने सुनाने नहीं वो गल नहीं रही वो जमाना नहीं रहा ना ही गल्ला करने नाल गुफ्तगू मुक सकनी आ माड़िया अखियां विच अखियां बात की पता लगे माड़े दिल च कित रह के दर्दा शहर ग्रामी इस मकान ते कुछ इस तरीके नाल आजारे ख्याल किता भाई केड़ी गल लिखी कोई शह ना मंगना
ਕਿਹੜੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਲਿਖਣੇ ਦੁੱਧ ਸੀ ਮੰਗਿਆ ਸਿਰਫ ਤੈਨੂੰ ਹੋਰ ਨਾ ਕੁਛ ਤੇਰੇ ਬਗੈਰ ਮੰਗਦਾ ਰੇ ਰੱਬ ਦਾ ਕਲੇਮੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ Thank you.
सहारे प्यारे जो सन दिल दी दिली उजाड़ के लंग गे नी। दो चंद शेर मैं अपने दोस्त राजा अबद साहब, मनीर साहब, राजा गुरफराज साहब और अंसर साहब ने फरमाइश दे। इस बस्ती ना एक बड़ा सजीला नौजवान राजे अबद साहब ना खालाजाद भाई जिन्हें नाम लतीफ सी, जेड़े के रोजगार ने सिलसिले विच आंक कांक विच क्या वजीर सन, ते मौत जालम ना पंजा उस मकाम ते पै गया। बद नसीबी नी बात है कि अपने वतन नी मिट्टी भी नसीब नहीं हुई। उन्होंने याद विच चंद शेर वाकया ए मुआते अंदाज़ अशेर पेश करन दा
मेरे दोस्तों मैं भी नाकस ख्याल ना बंदा तुसा दोस्तों की खिदमत सिर पेश कर सा कुरेशी साहब ने चंद मौत नी कहानी। मेरे दोस्तों शायर शायर लिखना कि मुझे शायरी का कोई ठड़क नहीं कोई शौक नहीं कि शायर में बना लेकिन क्या है कि ऐसी इस कलेजे विच मौत नी जरब लगी चोट लगी कि जिसने मैनु शायर बना दिता मैनु शायरी करनी आ गई। कुरेशी साहब उस मुकाम नू गल करने दसने कि जिस वक्त उन्हां दा लखते जिगर बीमारी हालत विच मुबतला है मौत ने कशमकश विच है जिस वक्त नजर मारी पता चलिया कि इस जान नू छोड़ के जान वाला है इत्थे रहन वाले इसने आसार नहीं है। मेरे दोस्तों उस मुकाम ते कलम बंद कर दे केड़ी गल लिखी आना वा मिलना ते मिल के बिछड़ जाना कुछ याद रहती कुछ गम रहता दर्द भरे ये लफ्ज अफसाने देनी दुख मौत मुसीबत की आख्या है मेरे लखते जिगर है मेरे लाडले बेटे तेरे अशारे तू ये पता चल रहा कि तू इस दुनिया को छोड़ के जा रहे है जान वास्ते से
इस वास्ते तू जाना सा चला गया है, पर तेरे पीछे रहने ले तेरी याद विच बड़े बेकरार बेचैन जारो कतार हर वक्त तुहाड़ियां यादां की याद करी रोले रहने। ओ लत गया है लतीफ अज कड दे के लत गया है लतीफ अज कड दे के मैनू दिस दे दी मैलो मकान लुके ओ सुखा राम वसदी मखलूक रब दी मैनू शहर दिसन बियाबान के तुरगे माली सदीक बागीचिया दे बोरे के गुल पत्ते गुलस्तान लुके टुर गए माली सदीक बागीचियां दे रह गए गुल पत्ते गुलिस्तान लुके भाई माली बाग ना जिस वक्त रवान हो जा उस वक्त गुल पत्ते लुके ही रह जाने जिस बाग का वारस ना रह वै वो बाग लुके हो जाने। मेरे दोस्तों इस मकाम से कुरैशी साहब लिख रहे आने मेरे दोस्ता ये आज नी गल नहीं जान वाली आज दी गल नहीं रोज मिसाल तू चली आई अबर तू आखिर दम तक कुदरत निजाम है ये निजाम कुदरत जारी रहसी कोई इस दुनिया विच आ रहा कोई इतू जा रहा यह सिलसिला जारी है। मेरे दोस्तों इस मकाम से कुरैशी साहब लिख रहे आना वे इतू जान दी रोकनी है सजना इथू जान दी गल च रोकनी है चंद दिन रह के तेरे छोड़ी जाने इस मुकाम पे शेरे मोहतरम केड़ी गल लिखी क्या आखिया आखिया इत उम्र जवानी नी गल नहीं के इंसान बूढ़ा ही होके मरसी इस मौत जालम ना कोई पता नहीं केड़ी उम्र बिच आ जानी बड़ा पेचनी या जवानी च आ जानी या बचपन बिच आ जानी मौत जालम हर वक्त इंसान ते गालम है ये किसा भी टाइम आ सकनी। इस मुकाम ते लिख रहे इत्थे उम्र जवानी दी गल कोई नहीं गल्ला काट जी इत्थे उम्र जवानी गल कोई नहीं छोटे बड़े बराबर सब दौड़ी जांदे अनवर कौन निभा
राजा गुरफराज साहब उन्होंने फरमाइश का शेर मास्टर निसार साहब ने पेशी खिदमत है। दोस्तों का एक गुजारिश ही के लूज शेर ओ बेशक फरमाइश ना देन उस शेर नहीं क्योंकि मैं ना पढ़ लगा कोई बंदा नाराज ना होया ही Yeah.
जोगा निसार वो कदू रहा वजी अखा बिच बंदा समा जावे। आखिया मेरे दोस्तों अख बिच एक मामूली जिहा तिनका पै जाए जिधर तक निकल ना रहे इधर तक अख नू सुकून नहीं होना। अगर एक चार पांच छे फुट ना बंदा अगर अखा बिच मकाम अपना कर ले तो उसना क्या असर होना उसी मेरे दिल पिछे रख लिया मास्टर शाह साहब ना। मेरे दोस्तों इस बात शहर मोहतरम अपना ख्याल पेश करना आना मेरे महबूब बड़ी कोशिश कर रहा तो मेरे जहन च तू दूर होवे लेकिन समझ नहीं आ रही कि मेरे जहन च क्यों मुड़ मुड़ के वसना है तू। इस मकान पे मेरा संगी बाऊ पर सजात लिखना वे सजना कहता कौन जे तेनू भला सुटिया तेरिया यादा कलेजे नाल लाइया होइया तस्वीर चाहिए दिल तौर काले दर्द पाए छाले सिर ते कालिया पतलिया छाइया I'm not afraid of the dark.